इससे ज्यादा बिल्कुल नहीं उठता है? दर्द हो रहा है हाथ, इतना हाथ उठाने में ही? तो फिर कैसे काम करते हो आप? झुका, आपसे झुक के देखो दोबारा, इतना ही झुका जाता है बस। इससे दर्द ज्यादा है L4 L5 पर, और हाथ भी पूरे ऊपर नहीं उठते आपके, है ना? चल क्यों, अब आप अपने हाथ ऊपर उठाओ, पूरे उठाओ, ताली बजाओ, आगे पीछे ले आओ हाथ को जितना ले आ सकते हो।